बादशाह। या मैम आई एम टेक्नीशियन। जरा मेरा गाड़ी चेक कीजिए ना, क्या क्या प्रॉब्लम्स है। ओके, आपको क्या प्रॉब्लम होती है मैम? गाड़ी के मैकेनिक तुम हो, मैं कैसे बताऊँ क्या क्या प्रॉब्लम हो रहा है। तुम पहले चेक करो। ठीक है मैम, मैं चेक करके बता देता। ओके मैम, आपकी गाड़ी पे 4 प्रॉब्लम्स है मैम। एक तो हेडलाइट काम नहीं कर रहा है, एक हॉर्न काम नहीं कर रहा है, एक सामने का ब्रेक काम नहीं कर रहा है, और एक आके इंजन ऑयल चेंज करना पड़ेगा, सर्विस कर लेना पड़ेगा आपको। बाप रे, तुम तो बहुत ज्यादा बता दिए। बहुत या मैम ये पूरा खर्चा होगा 2000 रुपये होगा मैम। ओके, फर्स्ट बोले हेडलाइट। हेडलाइट का जरूरत नहीं है, उसमें मैं मोबाइल का टॉर्च लगा लूंगी और बस हो जाएगा मेरा हेडलाइट का काम। ठीक है। क्या बोले तुम? ब्रेक्स में ब्रेक्स ब्रेक्स का क्या, एक ब्रेक तो चल रहा है, दूसरा वाला ब्रेक मेरा पैर किस दिन काम आएगा। बस ऐसे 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 करूंगी बस। ओके मैम, और तीसरा हॉर्न में। नेक्स्ट हॉर्न ना, हॉर्न का भी जरूरत नहीं, अभी तक मैं हॉर्न नहीं डाला है। बस पॉपो करेंगे तो पूरा आगे का सब हट जाते पूरा। क्या बोला? ऑयल ना, इंजन ऑयल में। इंजन ऑयल तो क्या काला हो गया क्या? Yeah. वो भी जरूरत नहीं है। तुम इधर आओ, मैं बताती हूँ तुमको, सीक्रेट बताती हूँ। इंजन ऑयल जो है ना एक नहीं है, लेकिन तुम एक काम करना है ना, उसमें सरसों तेल जो खाना पकाते हैं ना वो डाल दो। ये बात बस मेरे और तुम्हारे बीच में रहना चाहिए, गाड़ी को पता नहीं चलना चाहिए ये बात। ठीक है मैम, जो चॉइस में। हाँ हो गया ना, और क्या करें? छोटे मोटे काम है मैम, 500 रुपये खर्चा होगा मैम। 500 रुपये कहीं को जी, तुम जाओ इधर। टूर नहीं करने की, तुम बस बताओ मुझे कहाँ क्या करना ये है। स्क्रू ऑपरेटर लूज है मैम। हाँ, ये स्क्रू टाइट करना है ना। ठीक है, मैं कर देती, बस तुम बताओ और क्या खर्चा बाकी है। का काम मैं छोटा मोटा मैं कर लूंगा मैम। ठीक है, देख लो तुम, बाकी मैं आधा कर देती पूरा। शुरू करो मैम, आपका काम खत्म हो गया मैम। कितना हुआ बिल? 500 रुपीज़ हुआ मैम। अभी भी मैं इस पूरा काम करी फिर भी 500 हुआ? हाँ मैम, आप हेल्प करें इसलिए मैं 500 रुपीज़ बोल रहा हूँ मैम। अच्छा रुको, मैं देखती कहाँ से कुछ। बस इतना ही है, ये और क्या मैं कह रहे देखती हैं? हूँ। भिखारी समझ रहे हैं क्या मुझे? मैकेनिक हूँ मैं। अरे रुको, दे रही हूँ ना, मैं देखती हूँ मेरे बैग में कुछ मिले तो। ये मास्क रख लो, अभी कोरोना का टाइम है ना, मास्क लगाने का जरूरत पड़ता है। ये मास्क मैं 100 रुपीज दे के खरीदी हूँ, तो इसमें 100 ले लो। मास्क गिफ्ट नहीं चाहिए मैम मुझे। बाकी देख लो, ये घड़ी चाहिए तो कहीं खास रहे हैं? वाटर पियोगे? पानी पियोगे? नहीं, एक्चुअली मैं कल एक फ्रेंड के घर गई थी। हाँ। पता नहीं क्या है वो उधर। संभाल के रहना मैम, अभी कोरोना का टाइम है, संभाल के। आपका मास्क आप ही रखिए, कोई बात नहीं है। आप पैसे देने की जरूरत नहीं है, आप चले जाइए यहाँ से। जो किसी से मिलना मत आप। मेरे को तो डाउट लग रहा है बाप, ये तो गाड़ी भी बीमार है, ये भी बीमार लग रही है। कोरोना की वजह से मुझे फायदा हो गया। मेरा फ्री में हो गया काम। हाय मैम। ओह हाय। बोलिए मैम, क्या प्रॉब्लम है आपकी गाड़ी में? हाँ, गाड़ी में बहुत प्रॉब्लम है, देखिए ना क्या प्रॉब्लम है, ठीक कर दीजिए। ओके मैम, ठीक कर दूंगा। आप वेट करिए मैम, मैं देखता हाँ हूँ। देखिए ना, माइलेज कम देती है, पेट्रोल ज्यादा खाती है, हेडलाइट में प्रॉब्लम है, बहुत प्रॉब्लम है। ओके मैम, 2 घंटा लगेगा, मैं दो करके दे मिनट, दूंगा। हाँ ठीक है, आराम से कीजिए, टेक योर टाइम, टेक योर टाइम। ओके मैम, हाँ आराम से, वर्कशॉप तो आपकी बहुत ही अच्छी है। थैंक यू मैम। हाँ, काफी पैसे इन्वेस्ट किए लगता है। या मैम। बहुत। हाय मैम, आपका काम तो पूरा कंप्लीट हो
काम किया, उसके बाद में क्लच का काम किया, अच्छा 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 उसके बाद में मैंने और एक आगे एक्सीलेटर का काम किया, उसके बाद में मैंने अच्छा अच्छा उसका स्क्रूवा लूज थे पूरा स्क्रूवा भी टाइट कर दिया। अच्छा ये भी कर दिया। हाँ मैम, उसके बाद में मैंने उसका ऑयल कम था, ऑयल भी टॉप अप कर दिया मैम, और पेट्रोल भी कम थी तो पेट्रोल भी डाल दिया मैंने। और एक आगे ये कर दिया आपका मैंने, और एक व्हील नट का नट लूज था मैम, नट भी मैंने टाइट कर दिया मैम। उसके बाद में मैंने आके पूरा सारी चीज़ें, हवा भी कम था, हवा भी चेंज कर दिया मैम। कोई बात नहीं है, अभी तुम एकदम परफेक्ट चला ले सकते हो मैम, और कोई दिक्कत नहीं होगी, आप आराम से चला सकते हो। थैंक यू सो मच। तो हमें टेस्ट ड्राइव लेके आऊँ क्या? क्या मैं पेशेंट जाके तो हेलमेट भी लाती हाँ, मैं हूँ। यूँ जाती हूँ। हाँ, हेलमेट भी ले लेती हूँ। हाँ, मैं यूँ जाती हूँ, यूँ आती हूँ, और अगर अच्छा लगेगा ना तो मैं और एक्स्ट्रा पैसे दे दूँगी आपको। हाँ, ठीक है, मैं जाती हूँ। 2 hours later. बात है, आज का दिन तो बहुत अच्छा है, अच्छा कस्टमर मिला मेरे को, 200 रुपये और ट्रिप भी दे तो बोला, अच्छी कस्टमर थी। क्या बात इतना ठंडा ठंडा क्यों लग रहा है गर्मियों में? मेरे शर्ट किधर है, और मेरी घड़ी किधर है, और अब मेरे फोन किधर है, मेरा पर्स किधर है, कैसे कैसे कहाँ रख दिया, मैं कैसा भूल गया? दिक्कत नहीं हो रहा है, मैडम ट्राई मार के आती बोल के गई, अभी तक नहीं आ रही, काम तो भी चली गई है, आती नहीं आती वापस। ये तो एकदम चोरनी लग रही, मेरे को शक्ल से ही लग रहा था इस चोर की। कोई एसी चला दो यार। हाय मैम, क्या प्रॉब्लम है मैम गाड़ी में? हाँ, मुझे आप यहाँ के मैकेनिक हो? या मैम, मैं मैकेनिक हूँ। ओके, मुझे एक्चुअली गाड़ी, ये मेरी हार्ले है। नाइस बाइक मैम। थैंक यू। मुझे एक्चुअली खरीदते टाइम बोला गया था कि ये गाड़ी हवे में उड़ेगी। पता नहीं मुझे किसने और कैसे धोखा दिया, ये गाड़ी हवे में उड़ती ही नहीं है। मैं कितना ट्राई मारती हूँ, गाड़ी जमीन पे ही चलती है। मैंने इसको इसीलिए बस खरीदा था ताकि मेरी गाड़ी हवे में उड़े। और कितना हवे में उड़ोगे मैम? अगर ये गाड़ी मैक्सिमम 200 की स्पीड में जाती है, उससे ज्यादा स्पीड जाओगे तो तुम हवे में उड़ जाओगे, गाड़ी तो रोड पे रहेगी। नहीं है क्या आपके वर्कशॉप? नहीं है मैम, थोड़ा एडजस्ट कर लीजिए मैम, अभी फिक्स करने वाला हूँ ये। प्लीज यार, एसी वैसी रखा कि तो मैं नहीं ये कर पाती हूँ। मैम ये तो पॉसिबल नहीं है मैम, हवे में जा रही जैसा गाड़ी नहीं होती है, उसके लिए बहुत कुछ चेंज करना पड़ेगा, बहुत एक्सपेंसिव हो जाएगा आपके लिए। मेरे को एक्सपेंसिव से फर्क नहीं पड़ता। मुझे बस चाहिए कि मेरी गाड़ी हवा में से, आपको जो कर सकता है, जो बन पड़ता आप करो। आपको कितना पैसा चाहिए आप बताइए, मैं आपको सब देने को तैयार हूं, लेकिन मेरी गाड़ी मुझे हवे में ही चाहिए। बस चाहिए आपको, बताओ। ये लो चेकबुक चाहिए, चेकबुक लो। ये फ्लैट की कागज है, फ्लैट की कागज लो। और क्या चाहिए बताओ? ये मेरी फ्लैट की है, फ्लैट की भी ले लो। मेरी कार की चाबी ये भी ले लो। और क्या चाहिए? सोना भी दे दे रुको। एक्सक्यूज मी। या मैम, हुआ क्या गाड़ी का काम? या मैम कंप्लीट हो गया मैम, हो आप गया? जा सकते हैं मैम। या मतलब अभी मेरी गाड़ी हवे में उड़ेगी? या मैम, बस आप हाईवे पे जाने के बाद अपने आप को सोच लेते रहिए कि गाड़ी मेरी हवे में जा रही है। वैसे सोचते चलाएंगे तो ऑटोमेटिक हवे में चल जाएगा आपकी गाड़ी, लाइट की स्पीड में जा सकते हो। हवे में उड़ेगी ना? या उड़ेगी मैम, वो इसलिए उड़ेगी, आप जा सकते हो मैम। यार ये लड़की कहाँ से आ गई यार, कैसे कस्टमर मिलते हैं बाप। पहले ही 2 किलो का गोश्त नहीं है उसके बॉडी में, वो बोलती है हवे में जाने का। इतनी महंगी गाड़ी है, इतनी पावर की गाड़ी चला रही है, फिर भी स्पीड बस नहीं हो रही उसको। अब देखते हैं क्या करना करते हैं, इसके लिए सबक सिखा देंगे इसको।
తిన్నారు ఆ, కదా బాగున్నాను సార్. తిన్నారా తిన్నాను సార్. కడుపు నిండిందన్నా తిన్నాను సార్. అరే యార్ ఆప్కు దిమాగ్ హై కి నహీ మీకు బుర్ర పని చేస్తుందా లేదండి బాబు మంచిగా చేసి ఇస్తానని చెప్పావు మంచిగా వచ్చిస్తాను అరే మంచిగా కాదు మన గర్ల్ ఫ్రెండ్ ని తీసుకెళ్తే నా ఇజ్జత్ మొత్తం పరువు మొత్తం తీసేసావా బాబు ఇప్పుడు చేసి అరే ఇస్తాను నేను సార్. బ్రేక్ వేస్తే నాకంటే ముందే అది బండి ఆగిపోతుంది యాక్సిడెంట్ స్టార్ట్ చేసి చూసుకుంటావా అరే ఇంజిన్ ఆయిల్ అన్న ఇంజిన్ ఆయిల్ పోసావా వాటర్ పోసావా సార్, మీకు మంచిగా చేసి ఇస్తాను సార్. మీరు అరే, కూర్చోండి సార్ 2 నిమిషాలు. ఇప్పుడు చేసి ఇచ్చేదే మొన్న ఇచ్చాను కదా మొన్న ఏం చేసేది నువ్వు అసలు అట్లా అంటారు ఆ? సార్. సరే సార్. అరే పదే నీ చుట్టూ తిరుగుతుంటావా ఏంటి బైక్ అన్న తర్వాత కామెడీ సార్, ప్రాబ్లమ్స్ అనేది క్రియేట్ అవుతూ ఉంటాయి. అరే కామన్ అయ్యేది మనకి నీ దగ్గరికి ఎందుకు వస్తామా ఏమేమో ఓకే సార్. చేసి ఆ? ఇస్తాను సార్. అరే నాకు నువ్వు చేసి పోతే ఏమవుతావు బాబు తీసేసుకో బండి నువ్వే రెండు Eyes make a wish. Please, the mechanic here. Yeah, ma'am. Tell me, ma'am, what happened? I have Harley bike, okay? Okay, ma'am. Do you understand Harley? Yeah, ma'am. I know, ma'am. You know Harley Yeah, na? I'm a Harley specialist, ma'am. Oh, My level. okay. Okay, ma'am. I have some problems for my Harley bike, okay? Okay, ma'am. When will you come? Yeah, ma'am. No problem. अभी आऊँगा मैम. अभी टूल्स लेके आता हूँ मैम. रुको. क्या मैम? My Harley bike is not here in Hyderabad. No, तो wait to stop. it is there बहुत distance, like 300 kilometers ago. 300 kilometers ago. हाँ. I am not coming, ma'am. It This is is very far. in Vijayawada. विजयवाड़ा. Yeah. आप गाड़ी लेके आइए मैम, यहाँ पर मैं बना के दूंगा. नहीं. ठीक है. प्रॉब्लम क्या है मैम आपकी गाड़ी में? Accelerator नहीं चल रहा. Accelerator is not working. Okay. Brake is not working. Okay. It is not going at all. How Okay. can I bring it here? Okay मैम, no problem मैम. मैं आपका गाड़ी को सॉल्व करके दे दूंगा, लेकिन 20,000 का खर्चा होगा मैम. 20,000? Yeah, ma'am. That is a Harley Davidson bike, ma'am. Not a unicorn bike, not a aqua bike. That is a Harley Davidson bike. So what? 20,000 is more for Harley bike. Okay मैम, no problem. थोड़ा डिस्काउंट कर दूंगा मैम. एक 5,000 कम कर दूंगा. 50,000 में फाइनल करके दूंगा मैं आपको. उससे कम नहीं होगा मैम. Okay. For that purpose only, I told I will not take bike. So this time you have not a bike. No, I have no bike. Don't waste my time. For estimating my future investment on bike, I am asking you how much. If what's the use of keeping so much of money on my back? I will go by walk, by running चलो and मैम. all. 1 मिनट मैम. ज्यादा वॉकिंग करनी मत करो. 4 फीट के हैं. ज्यादा वॉकिंग करो तो गज जाके 3 फीट के हो जाते तुम. चलो भागो यहाँ से. ये भगवान, ये दुनिया पे कैसे कैसे लोग हैं, कैसे कैसे अन्नाडियां हैं. 4 कस्टमर आए, एक तो चोरनी आ गई. वो कभी मिलेगी ना मेरे को, उसको ना खुंगल के मारूंगा मैं उसको. साली मेरे पहने तो शर्ट तलक चोरी करके गई. मेरा सब कुछ लुट गया बाप में. एक कस्टमर आती है, उसको गाड़ी नहीं है, फिर भी गाड़ी के बारे में पता लगाती है. इसी से कभी काम से ना कुछ कमाई भी नहीं हो रही. इससे अच्छा तो कहीं रोड पे जाके बटानी पल्ली फल्ली बेच लेना बेटर है.